आपका बेटा 5 साल का, क्या नाम है? उसका नाम इब्राहिम खान है। इब्राहिम खान। जी। इब्राहिम खान के क्या है, उसको तकलीफ पूरी बताइए। उसको कफ ड्राई रहती है, खांसी ज्यादा रहती है भाई। अच्छा, उम्र 5 साल है उसकी? जी। तो कितना अरसे से कफ? ओ कितने अरसे से? 5 मतलब साल रात हो को गए ज्यादा हैं भाई, होती है, इसी दिन में तरह। होती है? और कितना टाइम हो गया उसको? महीना हो गया, साल हो गया, 6 महीने हो गए, कितना टाइम हो गया भाई? जब भी मौसम चेंज होता है ना तो उसको कफ शुरू हो जाती है भाई। तो बहुत ज्यादा लगातार होती है? सम टाइम लगातार हो जाती है, सम टाइम भी नहीं रुकती भाई। तो छींकें भी आती हैं साथ में? साथ में छींकें भी आती हैं? जी। चलें प्रोग्राम देखें, मैं जिक्र करता हूँ। इब्राहिम खान है, 5 साल का, उसको खुश्क खांसी है। देखिए, खुश्क खांसी के लिए बहुत प्यारा अमल, इतना आसान कि मैंने जैसे कि सुबह जिक्र किया कि सुबह नहार मुँह बच्चे को आप यानी कि शहद वाला जब पानी देंगे, मीठा मीठा, जो बच्चा खुशी से पिएगा, अब उसके अंदर आप 1 चमचा जैतून का डाल दें। और अगर बच्चा सुबह चाय पीता है, दूध पीता है, 5 साल का है, दूध पीता है, तो दूध के अंदर आप उसको वो डाल के दे दें, यानी कि जैतून का तेल डाल दें। या उसे ख़ास तौर पर खुश्क खांसी का तो बहुत बेहतरीन इलाज है। खुश्क खांसी का ये है, इसको आप घी का 1 चमचा भी पिला सकती हैं, नीम गर्म कर दें, बटर भी खिला सकती हैं। खुश्क खांसी का इलाज ज़ाहिरी बात है, जब उनकी आंतें खुश्क हो गई हैं, गला खुश्क हो गया, थ्रोट यानी कि गला खुश्क हो चुका है, अब उसके लिए बेहतरीन यानी कि बलगमी खांसी के लिए नहीं है ये। बलगमी खांसी के लिए तेल वगैरह इस्तेमाल नहीं करना है, घी वगैरह इस्तेमाल नहीं करना है, बटर वगैरह इस्तेमाल नहीं करना है। खुश्क खांसी के लिए बहुत आसान काम है कि यानी कि बटर वगैरह चाय वगैरह में डाल के पिला दें, घी वगैरह डाल दें, तेल डाल दें, जो भी आसानी से, यानी कि आपने उसको चिकनाट वाली चीज़ देनी है तो इंशाल्लाह ये हलवा अच्छा सा बना दें, यानी कि सूजी वाला हलवा बना दें, आटा वाला हलवा बना दें, उसके अंदर अच्छा घी डाल दें। तो जो भी ऐसी चीज़ में चिकनी वाली चीज़ दे दें, तली हुई चीज़ ना हो, तो इंशाल्लाह इससे जो है इसका गला और ये खांसी जो है इंशाल्लाह वो ठीक हो जाएगी।